अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज हम ऑर्गन डेवलपर अमेरिकन थेरापी मशीन भी जिसे कहा जाता है और इसे स्मार्ट पंप भी कहते हैं या वैक्यूम रिक्शन पंप भी कहते हैं, उसकी अनबॉक्सिंग करेंगे और उसके जो पार्ट्स हैं उनको फिट करेंगे और उसके बारे में समझेंगे कि इसको कैसे फिट किया जाता है और इसका इस्तेमाल कैसे है। तो चलें शुरू करते हैं। सबसे पहले इसका डब्बा खोलते हैं। डब्बा बहुत अच्छा है इसका और ये देखें कि ये थर्माकोल पैकिंग में है और महफूज है। इसके अंदर जो मशीन है वो भी महफूज है, टूटने से बची रहती है। तो ये डब्बा काफ़ी अच्छा है। अब इसकी यहाँ से टेप को हम कट करते हैं। ये टेप काट ली। अब ये अनबॉक्स हो गया है डब्बा। इसके अंदर एक इसका लिटरेचर है जिसपे इसके तरीका इस्तेमाल पिक्चर्स के साथ दिया गया है। इस पे 6-7 स्टेप्स हैं जिसमें इन्होंने तरीका इस्तेमाल बताए, अंग्रेज़ी में है और यहाँ पर बाद में पीछे उर्दू में भी इन्होंने इसका तरीका इस्तेमाल बताया है। तो बहरहाल ये बाद की बात है, पहले हम इसको फिट करने का तरीका सीखते हैं कि कैसे फिट किया जाएगा। ये गिलास है अंडे की शक्ल का एक तरफ से और एक तरफ से खुला मुंह है, एक ही गिलास है। और इसके साथ आप देखें कि ये शीशे का सिलेंडर है और ये इसका साइज़ भी देख लेते हैं क्या है। इसका साइज़ तकरीबन 8 इंचज़ तक है। ये सिलेंडर नुमा गिलास है एक शीशे का। और इसी तरह एक ये गन है, वैक्यूम गन इसे कहते हैं। ये वैक्यूम गन है, ये भी इसमें से निकल आया। एक पाइप है और ये जोड़ने के लिए वैक्यूम गन को और सिलेंडर को आपस में मिलाएगा। और इसके साथ 2 बड़े रिंग हैं, एक ब्लैक कलर में एक ब्लू कलर में। ये देख लीजिए, एक का साइज़ ज़रा खुला है अंदर से, एक का साइज़ ज़रा कम है, तंग है थोड़ा सा। ये 2 साइज़ अंदर से देखें। और 2 इसके साथ ये छोटे रिंग हैं, ये देख लीजिए। तो चलें अब इसको फिट करते हैं। तरीका इस्तेमाल भी इसका देखते हैं कि फिटिंग का तरीका देखते हैं कैसे। सबसे पहले आपने ये वाला गिलास लेना है, इसके ऊपर किसी चीज़ से लुब्रिकेशन कर लेनी है। लुब्रिकेशन के लिए कोई भी चीज़ आप ले लेंगे। मेरे पास ये सरसों का तेल है थोड़ा सा, कोई क्रीम या लोशन या ऑयल कुछ भी आप लगा सकते हैं इसे चिकना करने के लिए, ताकि इसके ऊपर रिंग आसानी से चढ़ जाए। तो ये देखें, अभी मैं इस पर थोड़ा थोड़ा ऑयल लगा देता हूँ इसके सारी तरफ, ताकि ये जो है आसानी से इस पर जो रबड़ वाला रिंग है वो इस पर चढ़ जाए और फिर वो शीशे के सिलेंडर के ऊपर आ जाए। तो ये इस पर कर दिया हमने। अब ये रिंग लेंगे, इसको इसके ऊपर चढ़ा लेंगे। जब रिंग यहाँ तक आ जाए तो फिर इसको हम इसके ऊपर भी चढ़ाएंगे। ये देखें, थोड़ा सा इसके ऊपर चढ़ाने का तरीका मैंने आपको बता दिया। अब ये देखें, ये इसके ऊपर आसानी से स्लिप होके चढ़ रहा है और इसको आप सिलेंडर के ऊपर ले आएंगे। जब ये सिलेंडर पे आए तो ये उतर जाएगा, तो उसका कोई हर्ज नहीं। इसके उतरने के बाद आप इनमें से 2 रिंग में से ये वाला ब्लैक वाला या ब्लू वाला अपने साइज़ के मुताबिक आप इस पे लगा देंगे। जब ये इसके यहाँ पे कॉलर में फिट हो जाएगा, इसी तरह इसके आगे ये पाइप लगा देंगे आप नोज़ल में। ये पाइप लग गया और इसके बाद आपने ये करना है कि पाइप का दूसरा सिरा जो है वो मशीन में लगा देना है। ये इस तरह से मशीन में लग गया। अब ये जो है मशीन फिट हो गई है। अब इसका जो तरीका इस्तेमाल है वो लिटरेचर में लिखा हुआ है, उसमें से तरीका इस्तेमाल आप देख लें, या नेक्स्ट जो वीडियो है मैं इसके इस्तेमाल पे भी बना दूंगा। अभी फ़िलहाल मैंने मशीन को फिट करने का तरीका आपको बताया है कि इसको कैसे फिट किया जा सकता है। ये अंडे की शक्ल का जो गिलास है, ये सबसे पहले सिलेंडर वाले गिलास पे आपने लगाना है यहाँ पे, और इसके ऊपर लुब्रिकेशन करनी है। ऑयल लगाएं या कोई क्रीम लगाएं या लोशन लगा के फिर ये जो 3 सुराखों वाला रबड़ है, इसके 3 सुराख हैं, इसको आपने इसके ऊपर चढ़ाना है और खींच के इसको यहाँ पे ले आना है। ये देखें, जिस तरह से ये चढ़ाया मैंने अभी, और फिर उसके बाद ये उतार देना। ये फिक्स नहीं होता, ये लूज़ होता है। उसके बाद इसको उतार देंगे, आगे बारीक पाइप लगा देंगे, पाइप का दूसरा सिरा मशीन में लगा देंगे। इस तरह से ये जो है मशीन तैयार हो जाएगी, मुकम्मल फिट हो जाएगी। इस्तेमाल
के काबिल हो जाएगी। और ये जो ब्लैक कलर का या ब्लू कलर का रिंग है वो आप अपने साइज़ के मुताबिक इसके मुंह पे लगा लेंगे सिलेंडर के, और कॉलर इसकी फिट हो जाएगी यहाँ पे। तो इस तरह से ये मशीन बिल्कुल रेडी है इस्तेमाल के लिए। और इस्तेमाल के तरीके पे इंशाल्लाह मैं दोबारा फिर वीडियो बनाऊंगा, और लिटरेचर में भी तरीका मौजूद होता है। तो यही आपसे गुजारिशात करनी थी। उम्मीद है आपको तरीका समझ में आ गया होगा। बहुत शुक्रिया। बहुत सारी दुआओं के साथ आपसे इजाज़त चाहूँगा। अस्सलाम वालेकुम।